वॉशिंग मशीन में पेप लगाना बहुत आसान। इस तरीके से वॉशिंग मशीन में पेप लगाई जाती है, बहुत आसान तरीके से। पेप में 3 स्टेप होता है। स्टेप नंबर 1 को चेक करना है, अगर खुला है तो उसको काट कीजिए। अगर दूसरा चेक करना है और दूसरा भी खुला है तो उसको भी काट करना चाहिए। देखिए हम काट रहा है, अभी हम ये भी काटेंगे। ये सही है। इसमें थोड़ा सा बांध लगा के बंद कर। मेरे दोस्तों, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों पे शेयर कीजिए। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। बस हमारा काम हो गया हम मजबूत तरीके से। वस्सलाम।